Hello guys, welcome to today's session in Quencept. So today I'll be talking about PCR strategy, that is put call ratio strategy in futures and option, right? But before starting the video, if you are new here, you can go in the description. There is a link below. With the help of that, you can download and install the web application of Quencept. After successful registration, you will get some 25 free tools here that you can use for your trading. Also, we have learn section. In learn section, you will get the video library, and there are a pool of video that are made on various Pro Plus tools and various strategies. So in your main time, you can also watch them, right? They are available in multiple languages like English, Hindi, Gujarati, Marathi and Tamil. Right now, at any point of time, if you're having any kinds of doubts or query, so you can directly go in the profile section, and in profile section we have our support. So you will get our contact number and email ID, so you can directly reach out to us and we will be there to sort your queries out. Right, so guys, let's get back to today's video, that is PCR put call ratio. But first of all, let me give you an introduction of PCR. Okay, so let me open my blackboard, okay, and let me clear these all. Okay, right now let's see what is PCR. Okay, PCR, as the name suggests, that is put and then call and then ratio. Right, so it simple means that put upon call, okay, or in दोनों का जो ratio होगा, that is my PCR. Now how to interpret PCR? कैसे देखेंगे कि PCR कब ज्यादा है तो क्या होगा, कब कम है तो क्या होगा? ठीक है, तो बहुत सिंपल सा आपको एक चीज बताता हूं, ठीक है, मे बी बहुत ईजी हो जाएगा आपके लिए, बहुत सिंपल लैंग्वेज में, वी विल कीप इट इन वेरी सिंपल लैंग्वेज. ठीक है, सी, इफ आई ओपन माई ऑप्शन चेन, देयर विल बी टू थिंग्स. ठीक है, देयर विल बी अ PCR, देयर विल बी अ PCR एंड दैट विल बी रिटर्न एज OI, एंड देन देयर विल बी अ PCR दैट इज रिटर्न एज वॉल्यूम. Okay, so there is a major difference between these two also, right? When we are talking about PCR, so PCR means put call ratio. Now this put call ratio, it can be different for volume also, it can be different for OI also, okay? But before that, let's see what is OI and volume. So when we are talking about OI, this means the open contracts, this means the open contracts. Okay, the open contracts, it means the people who are actually interested in that particular strike price, that is the open contracts OI. Okay, if we talk about the volume, so volumes are the total traded contracts. Okay, it means, for example, if I have bought something, and after buying, I have now sold it as well. Okay, so now this trade has been done, so that will be included in volume. Okay, it means the total number of people interested, or it is also known as the liquidity. It means the total number of person who came and who went. ठीक है, आ गए, ट्रेड किया, चले गए, बट दिख रहा है कि ये लोगों को पसंद आ रहा है स्ट्राइक प्राइस, सो दैट इज द वॉल्यूम फॉर यू. ओके, द टोटल ट्रेडेड कॉन्ट्रैक्ट्स. इन ओपन इंटरेस्ट वी सी एज द ओपन कॉन्ट्रैक्ट, जो अभी ओपन है, पीपल आर राइट नाउ इंटरेस्टेड इन दिस. ओके, अभी क्लोज नहीं हुए हैं, सो दैट इज माय ओआई. नाउ इन ओआई देयर विल बी बायर्स एज वेल एज सेलर्स आल्सो. ओके, तो अगर ऐसा नहीं है, अगर मैंने एक बाइंग की पोजीशन ओपन है मेरी, तो ऑब्वियस सी बात है कि वो बाइंग की पोजीशन आई वुड हैव टेकन द क्वांटिटी फ्रॉम सम सेलर. तो अगर मैंने वो बाय किया है और मैं बैठा हूं बाय करके, तो कोई सेलर होगा जिसने वो सेल करके बैठा होगा. सो इट मींस ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स है, बट यहां पे भी बायर्स और सेलर्स दोनों ही बैठे हैं विद देयर ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स, विद देयर ओपन क्वांटिटी. ठीक है, बट वी इंटरप्रेट दिस ओ आई इन द टर्म्स ऑफ सेलर्स. वाई आई हैव टोल्ड यू मैनी टाइम्स, बिकॉज दे आर वर्किंग फॉर अ वेरी लिमिटेड प्रॉफिट. अगर आप 1000 रुपए के लिए ट्रेड कर रहे हो, ठीक है, सामने वाला सेलर भी आपका 1000 रुपए के लिए ट्रेड कर रहा है, बट यू आर ट्रेडिंग दिस 1000, यू आर ट्रेडिंग फॉर दिस प्रॉफिट विथ कैपिटल ऑफ, यू कैन से 3 or 4000 के साथ भी आप इसके एक्सपेक्ट कर सकते हो, 3-4 हजार के साथ ट्रेड कर रहे हो, एंड स्टिल यू आर एक्सपेक्टिंग 1000 रुपी प्रॉफिट, राइट? बट एट द सेम टाइम ही इज इन्वेस्टिंग 70,000 or 80,000 एंड स्टिल ही इज एक्सपेक्टिंग 1000 रुपी. वाई? बिकॉज दे वॉन्ट कंसिस्टेंट रिटर्न. ये कंसिस्टेंट रिटर्न के लिए काम करते हैं. ओके, और कंसिस्टेंट रिटर्न्स, इट मींस अ वेरी गुड स्ट्रेटजी. इट मींस दे आर रिस्क टेकर. रिस्क होता है इनके, उसमें ऑब्वियस सी बात है, लिमिटेड होता है रिस्क, प्रॉफिट लिमिटेड होता है, बट दे वांट कंसिस्टेंट रिटर्न्स इनको चाहिए होते हैं. दे ओनली टेक देयर
एंट्री व्हेनेवर देयर स्ट्रेटजीज फुलफिल्ड उसके बिना नहीं लेते। हम क्या करते हैं 3-4 हज़ार से हम 1,000 रुपये लेने आए हुए हैं यहाँ पे, ठीक है, तो हम ज्यादा एक्सपेक्ट करते हैं मार्केट से, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है कि हम इन जो इनको ना स्मार्ट मनी बोलते हैं, ठीक है, कि एकदम प्रॉपर एंट्री लेंगे, प्रॉपर आपकी एसएल लगेगा, प्रॉपर पोजीशन की हेजिंग होगी, सब कुछ, ठीक है। सो दैट इज व्हाई दीज आर द स्मार्ट मनी। तो हम ओआई को हमेशा ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स को वी इंटरप्रेट ओआई इन द टर्म्स ऑफ सेलर्स, राइट। व्हेनेवर वी ट्रेड विद वॉल्यूम, सो इन वॉल्यूम वी इंटरप्रेट वॉल्यूम इन टर्म्स ऑफ बायर्स। यहाँ पे हम वॉल्यूम को बोलते हैं, आप सिंपल सा नाम दे दो, जब भी ओआई आएगा जस्ट कॉल इट सेलर, जब भी वॉल्यूम आएगा जस्ट कॉल इट बायर, खत्म बात। बायर क्योंकि वहां पे क्वांटिटी आपकी लिक्विडिटी ज्यादा है, जहां पे लिक्विडिटी ज्यादा होती है इट मींस उसकी डिमांड ज्यादा है, डिमांड ज्यादा है प्राइस बढ़ेगा, प्राइस बढ़ेगा प्रॉफिट होता है बायर का। सो दैट इज व्हाई जस्ट इंटरप्रेट वॉल्यूम इन टर्म्स ऑफ बायर्स। तो जहां पे भी मैं वॉल्यूम बोलूंगा बायर बोल देना, जहां पे भी मैं सेलर बोलूंगा वहां पे ओआई आ जाएगा, सिंपल, क्लियर है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ओके, अब अगर मैं यहां पे बात करूं तो अगर मैं बोलूं पीसीआर, ठीक है, अब मैं बोलूं PCR और मैं PCR किसका बोल रहा हूं, OI का बोल रहा हूं, तो इसका मतलब पुट का OI और नीचे कॉल का OI, ठीक है। अभी मैंने बोला था पुट OI, इट मींस पुट OI, मैंने बोला जहां पे भी OI बोलूंगा तो यू विल कॉल इट एज सेलर, ठीक है, एंड वेन एवर आई विल कॉल OI अगेन सेलर, ठीक है। तो इट मींस पुट सेलर कॉल सेलर, पुट सेलर कौन से, जिन्होंने पुट को सेल किया, पुट मतलब होता है मार्केट नीचे जाना, उसको सेल कर दिया, इट मींस दे वांट मार्केट टू गो अबव, सो ओवरऑल इट विल बी अ बाय, बायर हो गया यहां पे, ठीक है, समझ आया, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट थिंग यहां पे, ओके, नेक्स्ट थिंग यहां पे नीचे अगर आए तो कॉल सेलर, कॉल मतलब ऊपर जाना, कॉल को सेल कर दिया, इस मींस मार्केट को नीचे आने के लिए कर रहे हैं, इट मींस सेलर, ठीक है। तो यहां पे अगर मेरा जो ये निकल गया बायर इज टू सेलर, इसका मतलब अगर मेरा पीसीआर ओआई, अगर मेरा पीसीआर ओआई 1 से ऊपर है, 1 है, ठीक है, 1:1 मतलब 1 हो गया, अगर दोनों बराबर है तो 1 होगा, अगर इट विल बी लेस देन 1, इफ इट विल बी लेस देन 1, अगर 1 से कम हो गया, जैसे 1:10 हो गया, इट मीन देयर आर 10 सेलर्स एंड 1 बायर, ओके, तो ये अगर 1 से, तो इसका 0.1 हुआ, यानी 1 से कम है, तो इफ इट विल बी लेस देन 1, इट मींस मार्केट कहीं ना कहीं वापस सेलर जाना है, तो यानी मार्केट इज बेरिश, ठीक है। तो अब मैं सिंपल टर्म्स में बोलूं तो इफ इट विल बी ग्रेटर देन 1, ठीक है, जो पीसीआर ओआई होगा, इफ माई पीसीआर ओआई विल बी ग्रेटर देन 1, इट मींस यहां पे बाइंग हो रही है, बायर्स हैं। इफ माई पीसीआर ओआई इट विल बी लेस देन 1, इट मींस यहां पे सेलिंग ज्यादा हो रही है, एंड इफ माई पीसीआर ओआई इफ इट विल बी इक्वल टू, इफ इट विल बी इक्वल टू 0 लिख दिया मैंने, मेरे को यहां पे लिखना चाहिए था 1, ओके, सो इफ माई पीसीआर इफ इट विल बी इक्वल टू 1, इट मींस न्यूट्रल है, दोनों के दोनों ही स्ट्रांग है, या तो 1 या 1 के आसपास कहीं पे भी होगा, तो देन देयर विल बी अ न्यूट्रल सिग्निफिकेंस, सिंपल, समझ आया, कॉपी कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, ठीक है, आगे चलते हैं, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं वॉल्यूम की बात करूं, वॉल्यूम समझा देता हूं, ठीक है, तो पीसीआर वॉल्यूम की अगर मैं बात करूं तो क्या होता है, यानी पुट वॉल्यूम अपॉन कॉल वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम को मैंने बोला बायर्स के टर्म्स में लेंगे, तो इसका मतलब पुट बायर, पुट बायर जो चाहते हैं मार्केट नीचे जाए, तो इट मीन सेलर, ठीक है, और यहां पे कॉल ओआई, यानी कॉल बायर, कॉल बायर जो चाहते हैं मार्केट ऊपर जाए, यानी बायर, ठीक है। तो सेलर बायर, तो इसका अपोजिट हो जाएगा, इट मींस अगर मैं यहां पे 1:10 बोलूं, तो इसका मतलब 10 बायर्स 1 सेलर, तो ये मेरा 0.1 है। तो यहां से क्या पता चला कि इफ एट एनी टाइम माय पीसीआर वॉल्यूम, पीसीआर वॉल्यूम इट विल बी लेस देन 1, इट मींस मार्केट कौन सी साइड में है, मार्केट सेलिंग साइड में है, ठीक है, सॉरी मार्केट बाइंग साइड में है, ठीक है। तो पीसीआर वॉल्यूम, पीसीआर वॉल्यूम अगर इट विल बी लेस देन 1 तो कितना हो जाएगा, अगर ये लेस देन 1 है तो मार्केट बुलिश है, ठीक है। अगर मेरा पीसीआर जो वॉल्यूम है इफ इट इज ग्रेटर देन 1, इट मींस मार्केट इज बेरिश, ठीक है, और इफ माय पीसीआर वॉल्यूम इज इक्वल टू 1, इट मींस द मार्केट इज न्यूट्रल, ठीक है। आई होप पीसीआर ओआई और पीसीआर ओआई का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा, आज के बाद कभी इसमें दिक्कत नहीं आएगी, ओके। सो दैट वॉज योर पीसीआर ओआई एंड पीसीआर वॉल्यूम, ठीक है। इसके बाद जस्ट एक और चीज बता रहा हूं एंड देन वी विल गो टू द एप्लीकेशन, ठीक है। तो लेट्स सी, अगर मैं आपको एक चीज यहां पे बता दूं, इसको कहीं पे देख लो, कि इफ पीसीआर वॉल्यूम
is directly related to your PCR volume is inversely related to your price. ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब अगर मेरा PCR बढ़ेगा, ओके, सो एट द टाइम जो आपका प्राइस होगा प्राइस कम होगा, और अगर आपका वॉल्यूम कम होगा तो आपका जो प्राइस होगा दैट विल इंक्रीज. सिंपल, राइट, समझ आ गया होगा. ठीक है, इसी के अगेंस्ट में अगर मैं यहां पे देखूं PCR OI, ठीक है, तो ये डायरेक्टली रिलेटेड होता है प्राइस के साथ. ठीक है, ये इन्वर्सली रिलेटेड था, तो यहां पे क्या होगा, अगर मेरा PCR OI इट विल इंक्रीज, ओके, सो एट द सेम टाइम इफ इट विल इंक्रीज तो ये भी इंक्रीज होगा प्राइस भी, और मेरा PCR OI अगर डिक्रीज होगा तो यहां पे मेरा प्राइस भी डिक्रीज होगा. ठीक है, तो PCR OI प्राइस के साथ चलता है सीधा सीधा, और PCR वॉल्यूम प्राइस के साथ चलता है उल्टा उल्टा. गॉट इट, सिंपल डेफिनेशन. नाउ लेट्स सी हाउ इट विल हेल्प यू इन ट्रेडिंग इन क्वांटसेप एप्लीकेशन. सो राइट नाउ आई एम ओपनिंग दिस इज माई क्वांटसेप एप्लीकेशन. यू कैन गो इन एनालाइज सेक्शन. इन एनालाइज सेक्शन वी हैव PCR हियर, राइट, सो दिस इज द PCR दैट विल टेल यू द इंट्राडे PCR. फॉर एग्जाम्पल हियर वी हैव द OI PCR, सो इट विल give you the reading. For example, India Mart, so right now the change in PCR is 55.73. now, but what you can do, you can go in OI PCR historical, right. Now how it will give you a reading, for example this is the chart, so you can see if I'll turn the modified PCR off, okay, and let me zoom it a little, okay, so you can see here whenever there will be an increase in the PCR at that time my price was also going in the above direction, right. When my PCR is going up my price was in also in the positive direction, that is my OI PCR. So OI PCR and price is in directly related. So if OI PCR will go up, for example from here to here, so you can see my price is also going up. Whenever my OI PCR falls down, so you can see price has also fallen down a little bit, right. So this is how the PCR and OI is directly related, right. You can also see here when for example you can see at this point, for example if I'll say 16 September it was 1.163, right, and after that it kept on decreasing, right, 1.089 0.992 0.992, ठीक है, और उसके बाद यहां पे आपका इंक्रीज होना स्टार्ट हो गया 0.9 के बाद जैसे इंक्रीज हुआ, सो यू कैन सी 53177 आपका प्राइस था एंड देन इट वेंट इनटू 53550 54,047 चल रहा है. ठीक है, सो यहां पे आपका क्या हुआ, इट मींस 0.929 करीबन लगभग माय बायर्स एंड सेलर्स आर, क्योंकि मैंने बोला था ना इफ इट विल बी इक्वल टू 1, इट मींस बोथ आर सेम. When it went above 1.3, then 1.338, so then you can see clearly see the difference from 53177 to 53550 and then 53550 to directly 54,000, right. So this is directly related with your price, okay. So OI PCR is directly related with your price. If OI PCR will increase, your price will increase, right, and the volume PCR is inversely proportional. If volume PCR will increase, at that time your price will decrease. Right, now for the strategy we have modified PCR here, so you can see, you will directly see the readings here, okay. For example right now you can see whenever you got a here you can see a green signal, okay, and you can see the red signals are also here in your PCR. So at that time your price, you can see the price is falling, right, and whenever there is a green signal in your PCR, at that time you can see the market is trending in the upward direction, right. So these are the signals that you will also get here. So example, when I got a signal in PCR like green signal here, so that means now it is indicating me that the market can be in the bullish direction, the price can increase. So you can see from 51759 my price went to 51929 52261 and then it is increasing still now, right, from where the signal has been given 51759, right now it is 54,052. So approximately 3000 points had been covered from where it has given me the reading. So that is modified PCR for you, right. Now for the modified PCR there is some settings that we have done, okay. So this is the thing that we have the concept made the modified PCR by itself, right. Now in the modified PCR concept, what we do, we just analyze the premium with the OI also, right. For example,
just give me a second. Okay, for example, when we are calling the when we are calculating the put OI and we are calculating the call OI. Okay, so in normal PCR, what we do, we just calculate the OI. Okay, OI of all the strike price, right? That is given in our option chain. But when we calculate the modified PCR, so in modified PCR, we calculate this open interest with their strike price also. Right, so this is a concept that is a little difficult for you right now to understand, but we have already covered this concept in some particular and previous videos, so you can go and watch them also, right? But right now the main thing is that to show you like how you can analyze like the market is moving with the help of PCR OI and PCR volume, right? So you will get to know with this indicator that has been given here. Right, so for example here you can see the market is indicating you that it will give in the it will go in the positive direction. So from 0669 you got a 1.855 here, right? So from 855 it kept on increasing, so at similarly your price also increased that way, right? Now sometimes there will be a signal that will confuse you, right? But you can always confirm it with the other indicator also, that is your open interest, so you can go with that also. Right, so I hope guys ye session kafi useful raha hoga, theek hai? Agar aapko pasand aaya, you can just like the video, okay? You can comment us down agar aapka concept PCR ko leke kafi clear ho chuka hai, theek hai? Channel pe naye ho, you can also subscribe the channel also, theek hai? Thank you so much. This is your trainer Ankit Singh Rawat. Have a very good day. See ya.